अक्टूबर है, दिन है मंगलवार का, स्टूडियो के घड़ियां समा हो गया सवेर के 9:07। मैं हाँ थोड़ा होस्ट समीर कौशल, थोड़ा तो मेरा साथ इस प्रोग्राम च बनया रहेगा ठीक 11 बजे तक। प्रोग्राम दे विच सब तो पहला भारत तो साढ़े साथी रिपोर्टर नवकिरण सिंह पत्ती खबर देंगे पंजाब दियां दिल्ली दरबार दियां। बहुत अज जिहड़ियां महत्वपूर्ण खबर वो सांझियां कीतियां जाणगियां प्रोग्राम दे विच। खास तौर पर राष्ट्रपति नूं मिलन जाना सी, पंजाब दे मुख्यमंत्री ने समा मंगिया सी, की कुछ होया उस मीटिंग नूं लैके, और नाल दे नाल पंजाब सरकार ने नजायज़ बसों के खिलाफ जिहड़ियां नजायज़ बसा पंजाब चल रही हैं उन्होंने खिलाफ एक कार्रवाई विधी है उन्होंने लैके गलबात करांगे। पंजाब के थर्मल प्लांट्स कोले नूं लैके उन्होंने स्थिति की है इस बारे भी चर्चा चलेगी। बिहार दियां विधानसभा लई दूजे गेड़ दियां वोटां पै रही ने इस बारे भी गलबात करांगे, ते नाल ही भारत च करोना वायरस की स्थिति की है इस बारे भी नवकरण पत्ती तो जानकारी हासिल करांगे। लोकल खबरां दे विच जिथे COVID-19 की गल की जाएगी उहदे नाल ही साढ़े गुआंढी मुल्क US दियां इलैक्शनस जिहड़ियां प्रेजिडेंशियल इलैक्शनस चल रही ने उन्होंने बारे भी गलबात जिहड़ी है वह की जाएगी। COVID-19 दे सूबे दे विच केस बहुत तेजी नाल वध रहे ने, इहदा की इलाज हो सकदा, रोकथाम लई की कुछ किया जा सकदा, इहदे बारे तुहाडे विचार जिहड़े ने ओह प्रोग्राम दे विच सांझे कीते जाणगे। नाल दे नाल वोटां नूं लैके जो अमेरिका दे विच इस वेले खिचोतान चल रही है उहदे बारे भी पल पल दी जानकारी तुहाडे तक लैके आवांगे इसे प्रोग्राम दे विच। HIV ਦੇ ਟੈਸਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਲਫ ਟੈਸਟ ਕਿੱਟ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਸੈਲਫ ਕਿੱਟ ਟੈਸਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਇਹ ਹੈਲਥ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀ ਕੰਪਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਰਿਚਮੰਡ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ, ਰਿਚਮੰਡ BC ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਗਾਣੇ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਵਕਿਰਨ ਪੱਤੀ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲੇਗੀ। ਤੇਰੇ ਪੰਜਾਬ AM 600 ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਔਰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੀਏ ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀ ਰਿਪੋਰਟਰ ਨਵਕਿਰਨ ਪੱਤੀ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਔਰ ਦਿੱਲੀ ਦਰਬਾਰ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਨਵਕਿਰਨ ਪੱਤੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਵੇਲੇ ਫੋਨ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਸਟੈਂਡ ਬਾਏ ਨੇ। ਨਵਕਿਰਨ ਪੱਤੀ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਸਮੀਰ ਕੌਸ਼ਲ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਰੇਡੀਓ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਕੌਸ਼ਲ ਸਾਹਿਬ, ਨਵਕਿਰਨ ਪੱਤੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕੋਲੋਂ ਮਿਲਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਮੰਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਅਪਡੇਟ ਆਈ ਹੈ ਜੀ? ਜੀ ਜੀ ਦੇਖੋ ਕੌਸ਼ਲ ਸਾਹਿਬ, ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਦਿਨ ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਤਿੰਨੇ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਸੂਖ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮਤਾ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਸੇ ਦਿਨ 115 ਵਿਧਾਇਕ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਾਜਪਾਲ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਲਈ ਗਏ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਉਦੋਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਚਾਹਾਂਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਮਾਂ ਮੰਗਾਂਗੇ। ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸ੍ਰੀ ਰਾਮਨਾਥ ਕੋਵਿੰਦ ਜੀ ਤੋਂ ਸਮਾਂ ਮੰਗ ਰਹੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਮਿਲਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਕੱਲ੍ਹ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਗਭਗ 9 ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਗਏ ਹੋਏ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਸਮਾਂ ਮੰਗਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ MLA ਜਾ ਕੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਣ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਥਾਂ ਨਾ ਦੇਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪਣੇ MLA ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਗੇ ਔਰ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਧਰਨੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠਣਗੇ। ਸੋ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਧਰਨਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਧਰਨਾ ਇਸ ਲੋਕਤੰਤਰ ਕਹੇ ਜਾਂਦੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ, ਇੱਕ ਸੂਬੇ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ, ਇੱਕ ਸੂਬੇ ਦੀ ਚੁਣੀ ਹੋਈ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰੀ ਹੋ ਜਾਣ, ਉੱਥੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੂਗਾ। ਰਾਜਘਾਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਧਰਨੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠਣਗੇ। ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਿਹੜੇ MLA ਨੇ ਲਗਭਗ ਸਾਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬੈਂਸ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਹਮਾਇਤ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਉਹ ਜਾਣਗੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਢੀਂਡਸਾ ਪਰਿਵਾਰ ਜਾਊਗਾ ਜਾਂ ਹਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਤੌਰ MLA ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ,
विरोधी कार्यशील ने आम आदमी पार्टी श्रोमणी अकाली दल बादल नवकिरण पति जी थोड़ी आवाज साढ़े तक क्लियर नहीं आ रही। असी दोबारा नवकरण पति होना दे नाल संपर्क बनाने की कोशिश करते हैं। आवाज़ जिहड़ी है उहदे च काफ़ी डिस्टॉर्शन इस वेले आ रही है। दोबारा नवकरण पति होने नाल संपर्क बनाया जाएगा। AM 600 सुन रहे हो तुसी और गलबात कर रहे सी नवकरण पति होने दे नाल। संपर्क दोबारा उन्होंने बन गया जी और गलबात का दौर दोबारा शुरू करते हैं नवकरण पति होने दे नाल। सो नवकरण जी सानू दसो कि इस वेले कोले नू लैके की हालात ने, थर्मल प्लांट जिहड़े ने कल तुसी दस्या सी कि बड़ी नाजुक दौर दे विचों गुजर रहे ने, अज की अपडेट है जी? जी जी, अज अपडेट यह है कि पंजाब दे जिन्ने भी निजी थर्मल प्लांट ने वह सारे बंद हो चुके ने। पंजाब दे विच राजपुरा बणावाई जिहड़ा मानसा डिस्ट्रिक्ट दे विच है, वह तां पहले ही बंद हो चुके सी कल तक कोले की घाट के करके। अज जे रेंदे निजी थर्मल प्लांट से जिन्हें गोइंदवाल साहब वाला KVK थर्मल प्लांट आता वह भी बंद हो गया। तो इस वक्त जो आप गलबात कर रहे हैं तो पंजाब दे विच जिन्ने भी प्राइवेट थर्मल प्लांट ने वह सारे बंद हो चुके हैं। सरकारी थर्मल प्लांटा का पहला हाल की है वो आपको पता है कि बहुते सरकारी थर्मल प्लांट आ जोड़े वो सरकार ने ऑलरेडी बंद किए हुए हैं, जिन्हें प्रमुख तौर के उत्ते बठिंडा का जोड़ा श्री गुरु नानक देव जी ने 500 साल प्रकाश पुरब के उत्ते खोलिया हुआ गुरु नानक थर्मल बठिंडा वो पहले बंद किया जा चुका। तो हुण सिर्फ जिहड़े 2 सरकारी थर्मल ने उन्हां कोल 1.5 दिन का कोला बचिया गा, उन्हां नूं चलाया जा रहा पर वो बिजली की मंग पूरी नहीं कर रहे, जिस करके हुण स्थिति यह बनी हुई है कि पंजाब सरकार केंद्रीय पूल दे विचों नैशनल ग्रिड तो जिहड़ी बिजली आ वो थोड़ी बहुती खरीद रही है। इस तों इलावा 500-600 मेगावाट बिजली है जिहड़ी वो पण बिजली तो प्राप्त की जा रही है और यह लगभग इन्नी क बिजली है जिहड़ी वह सूरजी ऊर्जा या जैविक ऊर्जा तो जिहड़ी वह तैयार होंदी है। तो पंजाब इस वक्त एक वड्डे बिजली संकट के नाल जूझ रहा है। अज बिजली बोर्ड के जिहड़े पावरकॉम के सीनियर अफसर ने उन्होंने ऐलान करता कि हर खेत्र के विच असीं 3 तों 4 घंटे के कट जिहड़े अज शुरू कर रहे हैं। जे आने वाले दिनों के विच भी कोले की समस्या हल ना हुई तो पंजाब ब्लैकआउट भी हो सकता है, पंजाब की बत्ती किसी समय डुल भी हो सकती है, जां वड्डे कट्टां दा भी पंजाब नूं जिहड़ा सामना गा वह करना पै सकता गा। सब्जियां के खेतर के भी लगभग 800 मेगावाट बिजली है जी रोजाना देनी पैंदी है क्योंकि सब्जियां तबाह हो जाएगियां जेकर बिजली ना दिती गई। खेती खेतर लई बिजली ऑलरेडी कट लग रहे ने इन्हां दिनां दे विच क्योंकि झोने का सीजन खत्म हो चुका है, इस करके थोड़ा जिहड़ा संकट है वह घट है। अदरवाइज समस्या काफ़ी ज्यादा बनी हुई है। पंजाब दे विच इस वक्त भी 5000 मेगावाट के लगभग बिजली जी रोजाना चाहिए है, तो इन्नी बिजली का प्रबंध करना बहुत औखा है। शायद यही कारण है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह होरी कल नूं दिल्ली दे विच जिहड़ा धरना लाने के लिए वो जा रहे हैं ताकि पंजाब दे विच जिहड़ियां रेलवे लाइनों के उत्ते रेल गड्डियां घट्टो घट दौड़न, पंजाब दे विच घट्टो घट कोला आवे ताकि सारा कुछ बिजली दे नाल जुड़िया होया गा जी। ते सानूं इह वी दस्सो कि पंजाब दे विच जिहड़ियां नजायज़ बसां चल रही हैं इन्हां नूं लैके की कार्रवाई की जा रही है और की अजे तक इह बसां जिहड़ियां उह सरकार नूं दिख नहीं सी रहियां? जी जी, एक बड़ा चोण मुद्दा भी बनया सी जब 2017 दीयां चोणां होईयां सी पंजाब दे विच तां उदों भी सवाल खड़े हुए सी कि बादलां दी मलकीयत वाली जिहड़ी ऑर्बिट ट्रांसपोर्ट है उन्हां दीयां बहुत सारियां नजायज़ बसां ने जिहड़ियां उह पंजाब दे विच दौड़ रहियां ने। उदों कैप्टन अमरिंदर सिंह होरां ने चोणां दे दौरान वादा कीता सी कि उह दुध दा दुध पाणी दा पाणी करनगे और जिहड़ियां नजायज़ बसां चल रहियां जिहड़े रूटां दे उत्ते बसां वध चल रहियां उह सारे कासे दा जिहड़ा पर्दाफाश कीता जाऊगा और नजायज़ बसां बंद कीतियां जाणगियां। पर 3.5 साल तो वध दा समां लंघ गया, अज तक सिर चों पूरी नहीं कट्टी बसां वाले मसले दे विच और यह मसला गंभीर इन्ना बनिया होया कौशल साहब कि इस मसले दे विच जिहड़ी साडी प्राइवेट ट्रांसपोर्ट है वह इन्नी ज्यादा पंजाब दे विच विकसित हो गई कि उन्हें सरकारी जिहड़ी ट्रांसपोर्ट है साडी इस सिस्टम की उह बंद करता। पंजाब रोडवेज तबाही दे कंढे ते पचाती, PRTC घाटे का सौदा बनाती क्योंकि जिहड़े वड्डे रूट ने उत्थों जिहड़ियां निजी बसां जाण लग गईयां। पहलां पंजाब की राजधानी है जिहड़ी चंडीगढ़ उत्थे सिर्फ सरकारी बसां जांदियां सी, लेकिन जदों बादलां की सरकार बनी तां उत्थे इन्हां दीयां बसां जाण लग गईयां। देश की राजधानी है दिल्ली
उत्थे सिर्फ सरकारी बसां जांदियां सी, लेकिन इन्हां दी सत्ता आई तां उत्थे निजी बसां जाण लग गईआं। अज वी जिहड़ियां दिल्ली तों पंजाब आया ਉਹ ਵੱਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਲਟੀਨੈਸ਼ਨਲ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਧਨਾੜ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗਲਬਾਤ ਸਥਾਪਿਤ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ। 1988 ਦੇ ਰੂਲ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਰੂਟ ਹੈ ਉਹਦੇ 24 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਹੀ ਵਾਧਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਾਨੂੰਨ ਅਨੁਸਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਲੀਗਲ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਰੂਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਹੋਏ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਰੂਟ ਕਮਾਈ ਦੇ ਰੂਟ ਸੀ ਉੱਥੇ ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਦੌੜਨ ਲੱਗ ਗਈਆਂ। ਉਹਨੇ ਮਸਲਾ ਚਰਚਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ 3.5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਜਾਗੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਫਾਈਲਾਂ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਦਫ਼ਤਰ ਤੋਂ ਦੂਜੇ ਦਫ਼ਤਰ ਚ ਤੁਰੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਸ ਉਮੀਦ ਵੱਜੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਦੁਬਾਰੇ ਫਿਰ ਘੋੜੇ ਵਾਲੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇਜ ਜਾਂ PRTC ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਨੇ, ਪੈਸੂ ਰੋਡ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਨੇ, ਦੁਬਾਰੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰੀ ਕਾਇਮ ਹੋਵੇ, ਦੁਬਾਰੇ ਫਿਰ ਪਬਲਿਕ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਵੇ। ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਰੂਰਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਫੰਡ ਬੰਦ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ GST ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਕੀ ਰੁਖ ਅਖਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜੀ? ਜੀ ਜੀ ਦੇਖੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਲਗਾਤਾਰ ਕੇਂਦਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵਿਤਕਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਰਾਈਟ ਬਣਦੇ ਨੇ ਉਹ ਰਾਈਟ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਰਹੇ। ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੜੀਅਲ ਰਵੱਈਏ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਤਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਜਿਵੇਂ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਲੜ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਦੇ ਹੋਏ ਜਿਨ ਬੈਂਸ ਕੱਢਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਦਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਸਾਡੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਫਸਰ ਨੇ, ਸੀਨੀਅਰ ਅਫਸਰਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਰੇਲ ਗੱਡੀਆਂ ਰੋਕੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਆਉਣੋਂ, ਫਿਰ ਰੂਰਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਫੰਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ 1000 ਕਰੋੜ ਦੇ ਲਗਭਗ ਰੁਪਿਆ ਉਹ ਰੋਕਿਆ, ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ GST ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤਿਉਹਾਰਾਂ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਅਸੀਂ GST ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 16 ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਕੌਸ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਉਹ 16 ਸੂਬਿਆਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਲਿਸਟ ਦੇਖੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਚੁੱਪ ਚਾਪ ਇਹਨਾਂ ਨੇ GST ਦੇਣ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੱਥ ਪੁੱਟ ਲਿਆ। ਪੰਜਾਬ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸੰਕਟ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਆਰਥਿਕ ਸੰਕਟ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੂੰਹ ਅੱਡੀ ਖੜਾ, ਕਰਜ਼ੇ ਕਾਰਨ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਅੰਨਦਾਤਾ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀਆਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਲਾਕਡਾਊਨ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦੌਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਕੁਦਰਤ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਸ਼ੀਏ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਆ ਤਾਂ ਅਜਿਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ ਵਰਗੇ ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਰਹੱਦੀ ਸੂਬੇ ਨੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੈਸਾ ਦਿੰਦੀ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੋਰੀ ਅੱਜ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਤਾਂ ਕੇਂਦਰੀ ਪੂਲ ਚੋਂ ਬਿਜਲੀ ਖਰੀਦਣ ਲਈ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਬਿਜਲੀ ਖਰੀਦਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪੈਸੇ ਕੀ ਦੇਣੇ ਨੇ, GST ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਆ ਉਹ ਘੁੱਟ ਲਿਆ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ 16 ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ GST ਦਾ ਬਕਾਇਆ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਉਹ ਸਾਰੇ ਭਾਜਪਾ ਸ਼ਾਸਿਤ ਸੂਬੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਗੈਰ ਭਾਜਪਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵਾਲੇ ਸੂਬੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ GST ਦਾ ਬਕਾਇਆ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ GST ਜਦੋਂ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਟੋਟਲ ਟੈਕਸ ਇਕੱਠਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਸੇ ਸੂਬੇ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸੂਬੇ ਦਾ ਉੱਤਰਾਧਿਕਾਰ ਬਣਦਾ, ਸੂਬਾ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਖਰਚੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ GST ਜਦੋਂ ਬਣਾਈ, ਸਲੈਬ ਬਣਾਈਆਂ GST ਦੀਆਂ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੇਂਦਰੀ ਪੂਲ 'ਚ ਚਲਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਸੂਬੇ ਨੇ ਉਹ ਕੇਂਦਰ ਕਣੀ ਨੂੰ ਝਾਕਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਠੂਠੇ ਫੜਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਿਰਫ ਭਾਜਪਾ ਸ਼ਾਸਿਤ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ GST ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਦੂਜਿਆਂ 'ਚ ਹੱਥ ਘੁੱਟ ਲਿਆ। ਜੀ ਨਵਕਿਰਨ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਿਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦਾ ਦੂਜੇ ਗੇੜ ਲਈ ਵੋਟਾਂ ਪੈ ਰਹੀਆਂ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ? ਜੀ ਜੀ ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਬਿਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਜੇ ਗੇੜ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਨੇਪਰੇ ਚੜੀਆਂ ਨੇ, ਬੜੀਆਂ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਨੇਪਰੇ ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ ਨੇ। ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਬਹੁਤੀ ਹਿੰਸਾ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਔਰ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਭੰਨ ਤੋੜ ਤੋੜ ਫੋੜ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਬਿਹਾਰ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਬੂਥ ਕੈਪਚਰਿੰਗ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਵੋਟਾਂ ਪਵਾਉਣ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰ ਕਰ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਾਰ ਅਜਿਹਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਲਗਭਗ 54% ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਦੂਜੇ ਗੇੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੋਟਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨਿਤਿਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਤੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਵਕਾਰ ਦਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਲਾਲੂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਯਾਦਵ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਸਾਂਝੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੋਣ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਿੰਗ ਮੇਕਰ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਾਮ ਵਿਲਾਸ ਪਾਸਵਾਨ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਚਿਰਾਗ ਪਾਸਵਾਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਜ਼ਰੀ ਪੈ ਰਿਹਾ। ਚਿਰਾਗ ਪਾਸਵਾਨ ਨਿਤਿਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਦੀਆਂ ਜੜਾਂ 'ਚ ਬੈਠਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਨਿਤਿਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਚਿਰਾਗ ਪਾਸਵਾਨ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਅੱਜ ਤੀਜੇ ਗੇੜ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਚਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਔਰ ਨਿਤਿਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ
एक सभा संबोधन कर रहे थे तो महंगाई तो अके हुए लोगों ने हेठां तो गंढे मारने शुरू कर दिते और प्याज आ जिहड़े स्टेज वल चकने शुरू किए। जिहड़ा मंजर इन्हां चोणां दे दौरान नजर आ रहा बिहार दे विच वो एक वक्री तरह का मंजर है। ये लोग ने जिहड़े कहिंदे पिछले दिनां जदों लॉकडाउन किया गया तो लॉकडाउन के दौरान सब तो वध खमियाजा भारत के सब तो वध गरीब लोगों ने भुगतिया और सब तो वध खमियाजा जिहड़ा बिहार के मजदूरों ने भुगतिया। हजार हजार किलोमीटर जिहड़े सड़कों के उत्ते 40 डिग्री के टैंपरेचर के नंगे पैरों तुर के गए। किसी भी रास्ते च बुजुर्ग की मौत हो गई, किसी औरत की रास्ते च डिलीवरी हो गई, किसी के बच्चे की मौत हो गई। वो मोस्टली बिहार के मजदूर से। हुण इन्हां चोणां के दौरान उन्हां बिहार के मजदूरों का गुस्सा गा जिहड़ा वो जाहर हो रहा है। यही कारण है कि अज जिवें प्याज स्टेज वल सुते गए धड़ा धड़ लोगों ने प्याज सुते और जिस तरीके महंगाई के खिलाफ रोस जाहिर किया और इन्हां चोणां के दौरान भी लोगों का रोस हैगा जिहड़ा वो वड्डी पद्धर के उत्ते बिहार इलैक्शन के निकलता दिखाई दे रहा है। तो आने वाले दिनों के बिहार इलैक्शन का जो रिजल्ट आऊगा सारे लोगों दी नजरां वो बिहार इलैक्शन के रिजल्ट वल बनिया हुई ने। जी कौशल साहब। नवकिरण जी सानू यह भी दसो कि एक भारत के 83 साल बुजुर्ग के एक्टिविस्ट ने जिन्हों जिहड़ा जिहड़ी पुलिस ने चक लिया इन्हों के खिलाफ नैश जी इंडिया की नैशनल इनवैसटीगेटिव एजेंसी है NIA इन्होंने इन्हों थोड़े दिन पहला चक लिया। इस केस के हुण की किया जा रहा है जिहड़े साबका IAS और IPS ऑफिसर ने उन्होंने वालों? जी जी देखो भारत के पहला सुप्रीम कोर्ट ने साडी ने कहा सी कि CBI है जिहड़ी केंद्र सरकार का तोता है। हुण बहुत सारे तोते बन चुके ने CBI है, NIA नैशनल इनवैसटीगेशन एजेंसी, इस तो अलावा एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट है। तो पिछले दिनों तो NIA के वलों जिहड़ा भारत के UAPA अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशनल एक्ट है जिहड़ा वो भारत के बहुत सारे बुद्धिजीवियों के उत्ते लाया गया, खास करके भीमा कोरेगांव केस के नाल जोड़ के 85 साल सीनियर प्रोफेसर ने बरबरा राओ तेलगाना बिलोंग करते हैं उन्होंने इस केस गिरफ्तार किया गया। चोटी के पत्रकार ने उन्होंने इस केस के गिरफ्तार किया गया। सुधा भारद्वाज अमेरिकन बॉर्न है और इस वक्त वह हरियाणा के एज ए एडवोकेट प्रैक्टिस करती सी, उन्होंने इस केस के जिहड़ा वह गिरफ्तार किया गया। गौतम नवलखा स्वीडन का पत्रकार है, गौतम नवलखा एक चर्चित शख्सियत आ वार्ड पद्धर के उत्ते, उन्होंने भीमा कोरेगांव केस के गिरफ्तार किया गया। भीमा कोरेगांव केस के बहुत सारे लेखकों बुद्धिजीवियों प्रोफेसर डाक्टर जिहड़ा वो फसाया गया। इसे केस के स्टैन स्वामी जिहड़े फादर ने एक बहुत ही नेक दिल इंसान ने और इस करके गिने जाते हैं कि वह समाज सेवा जिहड़ी वो करते हैं, एक मिनोरिटीज नूं बिलोंग करते हैं और उन्होंने इस केस के जिहड़ा वह गिरफ्तार किया गया। स्टैन स्वामी एक बुजुर्ग होने के बावजूद कोरोना वायरस के दिनों के जदों ये मन्या जा रहा है कि बुजुर्गों जिहड़ा वो बाहर कढ़िया जाए जेलों के तो उदों उन्होंने जेल ले जाना अपने आप सवाल खड़े करता है। भारत के बहुत सीनियर जिहड़े IAS अफसर रिटायर हुए हैं, बहुत सीनियर IPS अफसर रिटायर हुए हैं, उन्होंने इस मसले के उत्ते केंद्र सरकार को घेरिया है। जिन्हें रवेरो जिहड़े IPS अफसर ने उन्होंने इस मसले के उत्ते आर्टिकल लिखा केंद्र सरकार को खुली चिट्ठी की तरह और केंद्र सरकार के उत्ते कई तरह के सवाल खड़े किए हैं कि बुद्धिजीवियों लेखकों इस देश के जिस तरीके गिरफ्तार करके जेलों में बंद किया जा रहा है ये जमहूरियत के उत्ते सवाल लाता है। विरोधी विचार कुचलने वाले पासे जिहड़ा सरकार हथकंडे ने जिहड़े वो जाहिर होंदे ने। नवकिरण जी सानू यह दसो कि जिहड़े भारत दे विच 9 राज्यसभा मैंबर चुने गए ने कौन कौन ने? जी जी भारत दे विच जिहड़े 9 राज्यसभा मैंबर चुने गए ने उन्हां दे विचों 8 ने जिहड़े वो भारतीय जनता पार्टी नाल संबंधित ने, जिन्हां च हरदीप पुरी जी जिहड़े अमृतसर साहब तों इन्हां दिनां दे विच लोक सभा दी इलैक्शन आ जिहड़ी वो हार गए सीगे और उन्हां नूं हुण जिहड़ा वो आया उत्तर प्रदेश राज्यसभा दे राहीं जिहड़ा वो मैंबर पार्लीमेंट बना लिया गया और इहदे चों इक समाजवादी पार्टी दा और 8 ने जिहड़े वो भारतीय जनता पार्टी नाल संबंधित ने। पिछले दिनों तो क्योंकि चर्चा जी इह वी चल रही थी कि मायावती जी ने बयान दिता सी कि समाजवादी पार्टी सत्ते विधायकों नूं लिजा रही है, असीं राज्यसभा दे विच जिहड़ा वो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों की हमायत कर सकते हैं। हालांकि बाद दे विच मायावती जी नूं इह बयान देना पिया कि भारतीय जनता पार्टी की हमायत दे नालों वो सियासत आ जिहड़ी वो छड्ड देणगे। तो हुण संसद दे उपरले सदन दे लई हरदीप पुरी जी तों इलावा नीरज शेखर, अरुण सिंह, गीता शाकिया, हरदुआ दुबे, ब्रिजलाल,
इस तो अलावा बी एल वर्मा सीमा द्विवेदी यह सारे भारतीय जनता पार्टी के ने। समाजवादी पार्टी का सिर्फ इको मैंबर पार्लीमेंट है जो बनया राम गोपाल, एक बहुजन समाज पार्टी का चुनिया गया राम जी गौतम। सो यह जो दसवां बहुजन समाज पार्टी का चुनिया गया है जी कौशल साहब। और सानू यह दसो कि अज अमेरिका दे विच चोणां हो रही हैं राष्ट्रपति अहुदे वास्ते, उन्हूं लैके भारत दे विच किहो जिही गहमा गहमी चल रही है, क्योंकि भारत दे विच वी देखण च आया कि बहुत लोग ऐसे ने जिहड़े डोनल्ड ट्रंप दे भगत बने हुए ने, कई उहदी पूजा करदे दिखे ने, और अज इह माहौल उत्थे किहो जिहा? जी जी देखो भारत दे विच वी अमेरिकन चोणां दा जिहड़ा बिगल हैगा वह साफ वजह दिखाई दे रहा है। भारतीय मीडिया के सब तो चर्चित खबर है जी अमरीका चोणों की चल रही है, क्योंकि पिछले दिनों के अमरीका के राष्ट्रपति ट्रंप होर वालों जिस तरीके के बयान दिए गए जिसे उन्होंने प्रदूषण के लिए भारत को जिम्मेवार लाया, वह भी भारतीय मीडिया चर्चा का विषय बने रहे। बाकी ट्रंप होर की भारत फेरी और कोरोना वायरस के दिन जो मार्च महीने के जो लखा का कट करके उन्होंने एक तरीके भारतीय मूल के लोगों ट्रंप होर की हिमायत के लिए मोदी होर ने उठाया, तो उस तो पहला नरेंद्र मोदी होर की अमेरिका के जी रैली करवाई गई, उसके करके भारत के इन्हों चोणों की बहुत चर्चा है। भारत के इस करके भी चर्चा है क्योंकि भारत के इन्हों दिनों जिहड़ियां ग्लोबलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन लिबरलाइजेशन या होर पॉलिसीज लागू होंदियां ने खास करके 1990 तो बाद वह सारिया अमेरिकन स्पोंसर्ड ने, तो इस करके भी निर्भर करता है कि अमरीका का राष्ट्रपति कौन बनता है और भारत के नीतियां का असर की रहता है। बहुत सारे लोग ट्रंप की हिमायत कर रहे हैं, बहुत सारे लोग जो बाइडन की हिमायत कर रहे हैं, लेकिन एक चीज यह भी चर्चा का विषय बनी हुई है कि उप राष्ट्रपति की चोन लड़ रही जिहड़ी कमला हैरिस है वह भारत के नाल उहदा संबंध बनता है, क्योंकि उहदी मदर है जिहड़ी वह इंडिया की सी। इस करके तमिलनाडु दे विच एक पिंड दे विच कौशल साहब मंदिर च पूजा हो रही है और मनिया जा रहा है कि तमिलनाडु का जिहड़ा इह पिंड है सुसेंद्रपुरम यह पिंड कमला हैरिस के मापिया का पिंड है, उहदी माता दा पेक्यां दा पिंड है, और इस पिंड के लोग मानते हैं कि उस पिंड की धी अज अमरीका दे विच उप राष्ट्रपति की चोण है जिहड़ी वह लड़ रही है। पूरा पिंड सजाया गया, कमला हैरिस का पूरा पिंड आ जिहड़ा उत्थे पोस्टर लाए हुए ने और पूरे पिंड दे विच लोग ने जिहड़े वह पूजा कर रहे हैं, मीडिया वड्डी तादाद दे विच उस पिंड दे विच हाजिर है। जी सानू यह दसो कि करोना वायरस के केसां नूं लैके भारत विच हुण की नवीं खबर आ रही है, केस की वध रहे ने या कि थोड़े जे अगे नालों घटे ने? भारत दे विच करोना वायरस के केस ने जिहड़े लगातार घट रहे ने, भावें भारत के करोना वायरस के केसों की गिणती 82 लाख के लगभग पहुंच चुकी है और पंजाब दे विच भी दर्जन तो वध मौतां हर रोज हो रही हैं, लेकिन फिर भी स्थिति यह है कि स्थिति कंट्रोल अंडर है, क्योंकि रिकवरी रेट है जिहड़ा भारत के 91.68% है, यानी कि लगभग 92% रिकवरी रेट है भारत के और तंदुरुस्त जिहड़े लोग ने लगातार हो रहे हैं। करोना वायरस के केसों की गिणती भावें 82 लाख के लगभग पहुंची है पर 75 लाख तो वध लोग ने जिहड़े वो ठीक भी हो रहे हैं, पर केंद्रीय सेहत मंत्रालय जिहड़ा भारत का वह जिथे रिकवरी रेट है 91.68% दस रहा, उत्थे यह भी दसिया जा रहा है कि डेथ रेट है जिहड़ा वो 1.5% तो भी घट है भारत के। भारत के 1.5% घट करोना वायरस का डेथ रेट है, जबकि और बहुत सारिया बीमारियां ने जिन्हों का डेथ रेट जिहड़ा वो 1.5% तो वध है। तो इस करके भारत के मनिया जा रहा है कि करोना वायरस उन्ना घातक नहीं जिन्ना घातक होर बहुत सारिया बीमारियां जिहड़ियां वो भारत के है। तो पंजाब के भी हुण लोग करोना वायरस नहीं डर रहे, खास करके जब तो पंजाब धरनिया का माहौल बनया होया, हजारों लोग इकट्ठ हो रहे हैं, लखा लोग इकट्ठा बैठ रहे हैं और प्रोटेस्टा के लोग कोई मास्क नहीं पहन रहे, कोई सैनिटाइजर नहीं, कोई ग्लव्स नहीं, तो अजे लोगों को लगता रहा कि करोना वायरस उसकी जंग जी जित ली। भारत के लगातार केसों का घटना और लगातार सेहतयाब होने वाले लोगों की गिणती का वधना इस पास में कि करोना वायरस भावें अच दुनिया के बहुत सारे मुल्कों के दोबारे फिर जो डिवेलप हो रहा, दोबारे फिर केसों की गिणती बढ़ रही है, यूरोप अमेरिका के बढ़ रही है, लेकिन भारत के केसों की गिणती है जी घट रही है, इसकी चर्चा भी काफ़ी चल रही है। बहुत बहुत धन्यवाद नवकिरण पति जी सानू ये सारिया जानकारियां देने वास्ते, शुक्रिया जी, बहुत बहुत धन्यवाद तुहाडा भी।
और प्रोग्राम दे विच गलबात इसे तरीके नाल चलती रहेगी। अगे चल के अमेरिका दीयां चोणां दे बारे गलबात भी करांगे ते नाल दे नाल COVID-19 दे केसां नूं लैके किहड़े किहड़े मुल्क ने जिन्हां वल्लों सख्तियां कीतियां जा रहियां इस बारे भी चर्चा चलेगी। पंजाब एम 600 सुन रहे हो तुसीं और हुण गलबात करांगे हैल्थ कैनेडा वल्लों एक अपनी तरह की पहली HIV सैल्फ टैसट किट जी अपरूव की गई है। ये कैनेडा दे विच पहली वार है कि जदों जी एक किट इस तरीके की अपरूव की गई है जिदे नाल हज़ारां ही लोग जिहड़े कि HIV टैसट करवाने चाहते सी पर कई तरह के स्क्रीनिंग बैरीयरस के करके वो टैसट ना करवा सके उन्होंने वास्ते हुण काफ़ी आसानी हो जाएगी और पता लग सकेगा कि की वो HIV दे नाल पॉजिटिव हैगे ने या नहीं हैगे। ये बारे जानकारी अज ही सामने आई है कि हैल्थ कैनेडा ने जिहड़ियां ये मैडिकल डिवाइस बनाउण दा लाइसेंस जिहड़ा जारी किया एक मिनट दे विच ये फिंगर प्रिक फिंगर दे विच एक छोटा जिहा छेद करके विचों खून कढ के टैसट जिहड़ा कर लिया जाएगा। और ये जिहड़ी डिवाइस है ये रिचमंड की कंपनी है रिचमंड बेस है बायोलिटिकल लैबोरेटरीज इन्हां वल्लों ये जिहड़े डिवाइसिज ने बनाए जाणगे और इहदे नाल मन्निया जा रहा इस वेले कि काफ़ी जिहड़ा आसान हो जाएगा इस चीज़ नूं जानना कि HIV दे जिहड़े अनडायग्नोज्ड केस ने ओ उन्हां नूं हुण पता लग सकेगा कि वाकई की ओ इहदे नाल प्रभावित हैगे ने या नहीं। इहदे बारे जानकारी दिंदिआं जिहड़े एक टोरंटो सेंट माइकल्स हॉस्पिटल दे साइंटिस्ट ने सेंटर फॉर अर्बन हैल्थ सोल्यूशनज़ दे डॉक्टर शॉन रोके उन्हां वल्लों भी यह जानकारी दी गई। उन्होंने कहा क्योंकि स्टडी जिहड़ी आ उन्होंने भी की हुई है प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर ने स्टडी दे इन्होंने भी कहा कि इहदे नाल हुण बड़े एक जिहड़े दरवाजे ने खुल जाणगे उन्हां लोकां वास्ते कैनेडा दे विच जिहड़े इस इन्फेक्शन तो बचना चाहते ने जिहड़े इस इहदे ट्रीटमेंट जिहड़े ने उन्हां नूं देखना चाहते ने जिहड़े सब तो पहला यह पता लगाना चाहते ने कि वो HIV दे नाल पॉजिटिव हैगे ने। सो उन्होंने कहा कि इहदे नाल कई जिहड़े लोग ने उन्हां नूं लाभ हुंदा दिख रहा। सो ये एक अज की बहुत वड्डी एक न्यूज़ है कि कैनेडा हैल्थ कैनेडा ने अपने मुल्क की पहली सैल्फ टैसट जिहड़ी HIV सैल्फ टैसट किट है उन्हूं अपरूव कर लिया और गलबात इसे तरीके नाल चलती रहेगी। शेर पंजाब AM 600 तुसीं सुन रहे हो और गलबात करांगे जिहड़ा US विच इलैक्शन चल रहे ने उन्हां नूं लैके पिछले लंबे समय तो यह क्या सुनाइयां लग रही सी डोनल्ड ट्रंप वालों भी यह कहा जा रहा है कि इलैक्शन वो जितने जिहड़े जो बाइडन ने उन्हां वल्लों अपनी जिहड़ी है कॉन्फिडेंस दिखाया जा रहा है इस गल्ल नूं लैके कि इलैक्शन वो जितने और जिहड़े पोल्स ने हालांकि वो इस वेले जो बाइडन के हक च जांदे दिस रहे ने और इस वेले जिहड़ी वोटिंग है वो शुरू हो चुकी है न्यूयॉर्क न्यूजर्सी वर्जीनिया समेत कई थावां ते जिहड़ी वोटिंग है शुरू हो चुकी है क्योंकि समय का डिफरेंस है बाकी थावां ते भी इस वेले वोटिंग जिहड़ी शुरू हो चुकी है। वाशिंगटन दे विच जिहड़ा वैसट कोस्ट है उत्थे भी वोटिंग जिहड़ी है चल रही है और मुकाबला काफ़ी सख्त जिहड़ा नज़र आ रहा है हालांकि पोल जिहड़े डिफरेंट डिफरेंट ने हर पोल जिहड़ा वो जो बाइडन दे हक दे विच भुगतदा दिख रहा पर फिर भी क्योंकि वोटिंग दी जिहड़ी प्रक्रिया है बिल्कुल डिफरेंट तरह की प्रक्रिया बेशक वध वोटां किसी नूं पै भी जाण तां इह जरूरी नहीं कि वध वोटां वाला व्यक्ति जिहड़ा या उम्मीदवार जिहड़ा वो जेतू हो जाएगा। पिछली बार भी हैलरी क्लिंटन नूं डोनल्ड ट्रंप नालों वध वोटां पईआं सी पॉपुलर वोट्स जिहड़ियां पर उहदे बावजूद वो हार गए सी और सत्ता जिहड़ी वो डोनल्ड ट्रंप नूं मिली सी पर ऐतकी की होएगा इहदे ते सब दीआं निगाहां लगियां होईआं ने। सिर्फ कैनेडा दे विच या कल्ले अमेरिका दे विच ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया इस वेले देख रही है कि आखिरकार अमेरिका दी जिहड़ी सत्ता दी चाबी है वह किहदे हाथ च होएगी उहदे उत्ते ही जिहड़ा है फिर अगे चल के दुनिया दी जिहड़ी पॉलिटिक्स है वो उहदे आले दुआले उस धुरी दे आले दुआले घूमेगी क्योंकि चीन दे किस तरीके दे संबंध बनणगे ईरान दे किस तरीके दे संबंध बनणगे भारत दे एशिया दीयां सारीयां कंट्रीज दे किस तरीके दे संबंध बनणगे यूरोप दे नाल किहो जिहे उन्होंने संबंध होणगे और खास तौर पर अपने गुआंढी मुल्क यानी कि कैनेडा दे नाल उन्होंने किहो जिहे संबंध होणगे ते मैक्सीको दे नाल किहो जिहे संबंध होणगे इन्हां दे उत्ते इस वेले सब दी निगाह लगी हुई है और बहुत सारे लोग ने जिन्हां दा यह मनना कि डोनल्ड ट्रंप अपनियां कई जिहड़ियां गलतियां ने उन्हां दा खमियाजा उन्हां नूं अज रात तक भुगतना पै सकदा क्योंकि बहुत सारे वोटर ने जिहड़े वो खफा चल रहे ने पर बहुत सारे वोटर ऐसे भी ने जिहड़े उन्हां नूं इस वेले एक अजिहे नेता दा दर्जा दे रहे ने कि इस तों बाद इस तरह दा नेता कोई आना नहीं पर कई लोगों का कहना कि वह जानबूझ के हुण इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं कि वह व्हाइट हाउस ने नहीं छड्डणगे जेकर हार भी जाते हैं वो एक अपनी पछाण जिहड़ी है
ਉਹ ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤਾਂ ਉਮਰ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਲੋਕ ਯਾਦ ਰੱਖਣ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਉਹ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੀ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਾਸ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 8 ਪੁਆਇੰਟ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ US ਚੀਨ ਅਤੇ US ਅਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨੇ ਇਹ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰਨਗੇ, US ਦੇ ਚੀਨ ਨਾਲ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰਨਗੇ, ਔਰ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਇੰਡੀਆ ਅਤੇ US ਦਾ ਟ੍ਰੇਡ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ, H-1B ਵੀਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤੀ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ H-1B ਵੀਜ਼ਾ ਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋਬਸ ਕਰਨ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਊਥ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋਬਸ ਕਰਨ ਜਾਂਦਾ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਫਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ US ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਏਗੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਾਲਿਬਾਨ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਉਹ ਸਿਰ ਚੁੱਕ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਜ਼ਰ ਰਹੇਗੀ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ, ਮੋਦੀ ਅਤੇ ਟਰੰਪ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕੀ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਦਾ ਭਾਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੇਕਰ ਉਹ ਜੇਤੂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਤੇਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸਮਝੌਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਝ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏਗਾ ਕਿ ਕੀ ਵਾਕਈ ਜੇਕਰ ਟਰੰਪ ਜਿੱਤਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਹੋਏਗਾ, ਔਰ ਜੇਕਰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਈਡਨ ਜਿੱਤਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਹੋਏਗਾ, ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਚਰਚਾ ਉਹ ਕਰਨੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਲੰਬੀਆਂ ਕਤਾਰਾਂ ਲਾ ਕੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਆ, ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਲੰਬੀਆਂ ਕਤਾਰਾਂ ਲਾ ਕੇ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਹੀ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਆ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਮਿਲੇਨੀਆ ਟਰੰਪ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੋਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਆ। ਫਲੋਰੀਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੋਟ ਪਾਈ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੀ, ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੀ ਫਸਟ ਲੇਡੀ ਹੈ ਮਿਲੇਨੀਆ ਟਰੰਪ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਵੋਟ ਪਾਇਆ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਉਤਸੁਕਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਹੈ ਉਹ ਨਿਊਯਾਰਕ ਤੋਂ ਫਲੋਰੀਡਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮੂਵ ਕੀਤਾ, ਸ਼ਿਫਟ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਉੱਧਰ ਅੱਜ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਨਸਲਵੇਨੀਆ ਦੇ ਸਕ੍ਰੈਂਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਹੁੰਚੇ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਲਾਊਡ ਸਪੀਕਰ ਫੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਸਕ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਰਟਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਵੱਲੋਂ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਦੇਸ਼ ਹੈ, ਇਹ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਵੱਲੋਂ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਦੇਸ਼ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਉੱਥੇ ਵੀ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਜਿਹੜਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਔਰ ਵੋਟਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਔਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੇ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁਲਕ ਹੈ ਇਹ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਯਾਨੀ ਅਮੀਰਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ। ਸੋ ਪੈਨਸਲਵੇਨੀਆ ਵੀ ਇੱਕ ਮੇਨ ਸਟੇਟ ਹੈ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਬਾਈਡਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਫਿਲਹਾਲ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਰਟਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਕਿ ਟਰੰਪ ਉੱਥੋਂ 2016 ਦੇ ਵਿੱਚ 1% ਤੋਂ ਵੀ ਘੱਟ ਦੇ ਵਕਫੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਤੇ ਸੀ। ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਵੇਰ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫੀ ਸੰਨਾਟਾ ਉਛਾਇਆ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਬਰੁਕਲਿਨ ਹਾਈਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸੇਂਟ ਫਰਾਂਸਿਸ ਕਾਲਜ ਹੈ ਉੱਥੇ ਇਹ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਉੱਥੇ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜਾ ਸੰਨਾਟਾ ਉਛਾਇਆ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਕੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਏ ਸੀ, ਔਰ ਇੰਨੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੌਤਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਸਟੈਕ ਕਰਕੇ ਦਫਨਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀ। ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਐਸਾ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਉਹ ਅਜੇ ਵੀ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਰਕਰਾਰ ਹੈ। ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਹਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਸਟਿੱਕਰ ਜਿਹੜੇ ਲਗਾਏ ਗਏ ਆ, ਮਾਰਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਦਾ ਖਿਆਲ ਉਹ ਰੱਖ ਸਕਣ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਵੋਟਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਉੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਦਿਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਇੰਪਲੋਈਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਡਿਊਟੀ 'ਚ ਲੱਗੇ ਨੇ ਉਹ ਕਾਫੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਰਲੀ ਵੋਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪਾਪੂਲਰ ਸਾਬਿਤ ਹੋਈ ਹੈ, 10 ਲੱਖ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਵੋਟ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭੀੜ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨੀ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਔਰ ਫਿਲਡੈਲਫੀਆ ਦਾ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜੋਏ ਟੂ ਦ ਪੋਲਸ ਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਡਾਂਸ ਕਰਦਾ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ
ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਵੋਟਾਂ ਪਾਉਣ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਕਾਫੀ ਸਟ੍ਰੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਨਜ਼ਾਇਟੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਇਨਫੈਕਟ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੈ ਉਹ ਕੌਣ ਬਣੇਗਾ। ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਬਣਨ, ਪਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ COVID-19 ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਘਬਰਾਏ ਹੋਏ ਆ, ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਗੁਰੇਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਬੜੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਅਰਲੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਐਡਵਾਂਸ ਪੋਲਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਮੇਲ ਇਨ ਬੈਲਟ ਹੈ ਉਹਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਵੀ ਭੇਜੀ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲੋਕ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੋਕ ਕਾਫੀ ਕਈ ਲੋਕ ਸਟ੍ਰੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਸਟ੍ਰੈਸ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਜੋਏ ਟੂ ਦਾ ਪੋਲਸ ਮਿਊਜ਼ੀਕਲ ਗਰੁੱਪ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰਸ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚਿੱਟੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਡਾਂਸ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਡਾਂਸ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਟਵੀਟ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੋਟਿੰਗ ਹੈ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਵੋਟਿੰਗ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਜੋਏਫੁਲ। ਸੋ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ। ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਈ ਵਿਵਾਦਿਤ ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀਆਂ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਂਗੂ ਹੀ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੀ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਵਾਦਿਤ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਆ ਕੇ ਹੁਣ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵਿਵਾਦ ਨੇ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੇਰ ਲੈਣ। ਖੈਰ ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਖਬਰਾਂ ਦਾ, ਔਰ ਸ਼ੇਰ ਪੰਜਾਬ AM 600 ਤੋਂ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਲਾਈਵ ਬੁਲੇਟਿਨ ਲੈ ਕੇ ਸਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਵੀ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚਾਲੂ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਬਣੇ ਰਹੋ ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ AM 600 ਦੇ ਨਾਲ, ਸੁਣਦੇ ਰਹੋ ਹਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਸ਼ੋਅ CKSP 600 AM ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਔਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ COVID-19 ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ। COVID-19 ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਫਿਰ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈਆਂ। ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ COVID-19 ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੌਜੂਦਾ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 47 ਮਿਲੀਅਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਨਫਰਮਡ ਕੇਸ ਜਿਹੜੇ COVID-19 ਦੇ ਉਹ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚੋਂ 34 ਮਿਲੀਅਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਰਿਕਵਰ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਔਰ 1.2 ਮਿਲੀਅਨ 12,15,000 ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ। ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੇਸ ਜਿਹੜੇ USA ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਭਾਰਤ ਹੈ, ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਸ਼ੀਆ, ਫਰਾਂਸ, ਸਪੇਨ। ਔਰ ਹਾਲਾਂਕਿ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਦੇਖਣ 'ਚ ਆਇਆ ਸੀ ਯੂਰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਸ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਆਏ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਚੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਸੀ, ਪਰ ਚੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕਦਮ ਰਫ਼ਤਾਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਘੱਟ ਗਈ, ਇੱਕਦਮ ਰਫ਼ਤਾਰ ਘੱਟ ਗਈ। ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਚੀਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਨੰਬਰ ਦੇਣੇ ਬੰਦ ਕਰਤੇ ਆ, ਨੰਬਰ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਚੀਨ ਤੋਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲਿਆਉਣੀ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਟੇਟ ਸਪੋਂਸਰ ਮੀਡੀਆ ਉੱਥੇ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਆਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਉੱਥੇ ਪੱਤਾ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲ ਸਕਦਾ, ਅਤੇ ਮੀਡੀਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਕੰਮ ਕਰ ਲੂਗਾ ਉੱਥੇ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਹੋ ਕੇ। ਸੋ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯੂਰਪ ਦੇ ਕੇਸ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਅਮੈਰੀਕਾ ਤੋਂ ਕੇਸ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਫਿਰ ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਕੇਸ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ। ਭਾਰਤ 'ਚ ਹੁਣ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਘੱਟ ਗਈ ਹੈ, USA 'ਚ ਰਫ਼ਤਾਰ ਬਦਸਤੂਰ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਉੱਥੇ 90,000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਕੇਸ ਆਏ, 90,000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਕੇਸ, ਔਰ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵੀ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਉੱਥੇ 500-600 ਮੌਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਅੱਜ ਵੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ 264 ਮੌਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ, 15,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੇਸ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਔਰ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਵੀ, ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸਿਸ ਨੇ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵਧਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਨੇ। ਕੱਲ੍ਹ 1923 ਕੇਸ ਆਏ ਨੇ, 48 ਮੌਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡਾ ਸੂਬਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ 3 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 3 ਦਿਨਾਂ ਦੇ 1120 ਕੇਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਨੇ। ਇਹ ਅੱਜ ਤੱਕ ਦਾ ਆਇਆ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਔਰ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਰਹੇ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ 200 ਤੱਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਐਵਰੇਜ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸੀ ਕੇਸਾਂ ਦੇ ਆਉਂਦੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਿੰਗਲ ਡਿਜਿਟ 'ਚ ਨੰਬਰ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਸੀ, ਡਬਲ ਡਿਜਿਟ ਤੱਕ ਵੀ ਨੰਬਰ ਰਹੇ, ਲੋ ਡਬਲ ਡਿਜਿਟ ਤੱਕ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ, ਪਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਵਧਦੇ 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 ਇਹ ਸਪਟੈਂਬਰ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਆ ਕੇ 100 ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਔਰ ਸਪਟੈਂਬਰ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਆਉਂਦੇ ਆਉਂਦੇ 200 ਕੇਸ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਔਰ ਹੁਣ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ 300 ਦਾ ਅੰਕੜਾ ਵੀ ਟੱਪ ਗਈ ਹੈ ਇਸ ਵੀਕਐਂਡ ਦੇ ਦੌਰਾਨ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਨਵੰਬਰ ਚੜ੍ਹਦੇ ਚੜ੍ਹਦਿਆਂ।
और कल जिहड़े साडे सूबे दे हैल्थ मिनिस्टर ने एड्रियन डिक्स उन्हां वल्लों खदशा भी जताया गया सी कि भाई वीकेंड का जिहड़ा रिजल्ट तुहाडे सामने आएगा ये माड़ा आ सकदा, नंबर जिहड़ा बहुत तेजी नाल वध सकदा और उहदे वास्ते जिम्मेदार जिहड़े ठहराए जा रहे ने वो लोग ठहराए जा रहे ने जिहड़े लापरवाह ने, जिहड़े इस गल की परवाह नहीं करते कि भाई दूसरिआं नूं इह भमारा जिहा चंबड़ गया तां इह उहनां दी जिंदगी दे वास्ते खतरा साबित हो सकदा, खासकर उहनां लोकां दी जिन्हां दी इम्यूनिटी जिहड़ी है वह वीक है। ये जरूरी नहीं है कि हर व्यक्ति जिहड़ा वह ताकतवारी होवे अंदरूनी तौर पर, भी बहुत लोग ऐसे ने जिहड़े अंदरों बहुत सारिया बीमारियों नाल जूझ रहे हैं, खास तौर पर जिहड़ियां प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़ नाल जिहड़े लोग जूझ रहे हैं, जिन्हां दे ट्रांसप्लांट होए ने, जिन्हां नूं बड़ियां तरह दीआं कॉम्प्लीकेशनज़ रहिंदीआं, उन्हां दे वास्ते स्थिति जिहड़ी है वह होर नाजुक बन जाती है जदों किसी इस तरह के कॉन्ट्रैक्शन दे विच आउंदे ने। सो कल जिहड़ियां जानकारियां आईआं, जिहड़े कल साडे सूबे दे डिप्टी प्रोविंशियल हैल्थ ऑफिसर ने डॉक्टर रीका गुस्टाफसन, उन्हां वल्लों जिहड़ी जानकारी आई उहदे च उन्होंने दस्सिया कि 1120 नवें केस पिछले 3 दिनां दे विच, यानी शुक्रवार तो शनिवार, शनिवार तो ऐतवार, ऐतवार तो सोमवार, यह 24-24 घंटिया के 3 जिहड़े टाइम पीरियड ने, इन्हां विच 1120 नवें मामले आए हैं और 6 नवीं मौतां हुई हैं। सो अज भी कई जानकारियां जिहड़ियां कोविड-19 करके आई हैं, पर सवाल जिहड़ा अज तुहाडे नाल जिहड़ा असीं शेयर करना चाहुंदे हां वो यही है कि फ्रेजर हैल्थ के केस सब तो ज़्यादा आ रहे हैं। फ्रेजर हैल्थ के रहने वाले लोग जिहड़े ने साउथ एशियन कम्यूनिटी नाल तालुक रखते हैं, सरकार जिहड़ी अजे तक बहुत जिहड़ा सरकार का रवैया है वह बड़ा ही लीनियंट चल रहा है, प्यार नाल समझाने की कोशिश की जा रही है। सवाल भी उन्होंने जबकि जो साउथ एशियन मीडिया नाल उन्हां दी गलबात हुई, सो उस मीडिया साउथ एशियन मीडिया नाल गल करन दा मकसद ही सीधा सीधा यह सी, सीधे तौर पर, हालांकि ये जिहड़े प्रोविंशियल हैल्थ ऑफिसर डॉक्टर बॉनी हैनरी उन्होंने वालों सीधे तौर पर नहीं किया गया, पर पता लगता है इस गल का कि जो साउथ एशियन मीडिया नाल ही गल करन दी उन्होंने ये गल सोची कि असीं उन्हां दे नाल गल करिए साउथ एशियन मीडिया नाल ताकि वह अपनी कम्यूनिटी के विच इस गल नूं फैलान कि भाई केसिस वध रहे ने, उहदा मकसद की सी, उहदा मकसद यही सी कि केसिस जिहड़े ने उह सरी डेल्टा लैंगली तो ज़्यादा आ रहे हैं। और असीं देखिया कि किस किस्म नाल वीकेंड ते जिहड़ा हैलोवीन दा वीकेंड होया इस दौरान किस तरह की फिजिकल डिस्टेंसिंग की पालना की गई है, बोलियां पाईआं गईआं, डांस किए गए हैं और बहुत सारे पंजाबी जिहड़े यंगस्टर्स ने उन्होंने छिक्के ते टंग के सारे कानून ते उत्थे हैलोवीन जिहड़ी आ मनाई है कि जिवें बहुत उन्हां नूं परेशानी हो जाणी सी जे उह किते हैलोवीन दीआं सैलीब्रेशनस इकट्ठे हो के ना करदे, जे कल्ले अपने घर च बह के करदे, अपने 2-4 जिहड़े उन्हां दे सोशल बबल च रहण वाले लोग ने उन्हां दे नाल करदे तां शायद हैलोवीन जिहड़ी है उह उस तरह की हैलोवीन नहीं सी मनाई जानी जिदा की हुण मनाई गई है। पर उहदा स्वाद असीं देख लिया कि 1120 नवें केस जिहड़े उह लिया के उन्होंने सूबे दे सिर ते एक बार फिर तो मढ़ दिते और हैल्थ अधिकारी ने जिहड़े उन्हां दे वास्ते एक होर नवां चैलेंज शुरू हो गया। चैलेंज दरअसल तां शुरू हुंदा कि जिहड़े लोग लॉन्ग टर्म केयर होम्स दे विच काम करदे ने उन्हां दे वास्ते देखो किड्डी वड्डी दुविधा जदों जाके उहनां नूं पता लगदा कि केसिस होर वध रहे ने, या जिहड़े हस्पतालां च काम कर रहे ने उत्थे जाके जदों लोड वधना शुरू हो जांदा, सो लापरवाह लोग जिहड़े ने कि इहनां दे खिलाफ जिहड़ी कानून है उहनूं सख्ती कर देनी चाहीदी है, क्योंकि आदेश तां है कि इहनां नूं मनना पएगा, जिहड़े नहीं मनणगे उन्होंने खिलाफ़ जुर्माने लग सकते हैं, उन्होंने खिलाफ़ होर बहुत सारे जिहड़े प्रोविजन ने लीगल वो लाए जा सकते हैं। सो की हुण सरकार नूं जिन्नी कि इन्हां नूं अजे तक रियायत दित्ती हुई सी उहनूं छड्ड के हुण इन्हां दे खिलाफ़ सख्त कार्रवाइयां कर देनियां चाहीदियां, जेकर हुण दुबारा यंगस्टर्स का जिहड़ा हजूम है वह इस तरीके नाल जाके पार्टियां करदा, जेकर उह नहीं मनदा, जेकर इस तरीके नाल अजे भी इस गल की परवाह नहीं की जाती, क्योंकि देखो बेशक मास्क जिहड़ा इहनूं मैंडेटोरी नहीं किया गया पर यह जरूर कहा जा रहा कि इनकरेज किया जा रहा कि मास्क पाओ, और बहुत सारे लोग ऐसे ने अजे भी जिहड़े सोचते हैं कि मास्क पाउण की जरूरत नहीं, हो सकता कईआं नूं कई तरह के मैडिकल कॉम्प्लीकेशनस होण, कईआं दे होर कई तरह के कॉम्प्लीकेशनस होण, ठीक है उन उह ना पाउण, पर दूसरे लोगों के वास्ते सोचते हुए जो मास्क पा भी लिया जाए तो किड्डी औखी गल है। पर जिहड़े दूजे कानून बने ने खास तौर पर फिजिकल डिस्टेंसिंग के और जिहड़े लोग उन्हां दी पालना नहीं करदे कि उन्हां दे खिलाफ सख्त कार्रवाई हुण करनी चाहीदी है। सरी RCMP जिहड़ी वी वैनकूवर पुलिस डिपार्टमेंट इन्हां वल्लों भी रिचमंड RCMP इन्हां वल्लों भी पिछे जे कुछ जुर्माने जिहड़े लगाए गए पर उस तादाद दे विच जुर्माने नहीं लगाए गए जिस तादाद च लाने चाहीदे सी। सो की सरकार जे सिर्फ इन्ना ही कह दिंदी है कि भाई
केस घट करो ये केस घट जाएंगे या कि हूँ सख्ताई करने का समा आ गया ये बारे थोड़े विचार लाँगे कि दसो कि सरकार हूँ सख्त रवैया ये बारे अपना लेना चाहिए या कि अजे भी सिर्फ जिहड़ियां अपील उ काम कर 604-204-0600 से थोड़े विचार ये बारे लाँगे कि सरकार हूँ सख्ती कर देनी चाहिए है COVID-19 के केसों की रोकथाम वास्ते सख्ती ही हूँ सिर्फ एको एक जिहड़ा इस वेले तरीका वह रह गया या कि होर भी कोई तरीका अपनाया जा सकता 604-204-0600 ये कुछ कॉल्स लाँगे। सो ब्रेक ते जान तो पहला असी गलबात कर रहे सी कि की COVID-19 के जिहड़े केसिस हुण वध रहे ने साढ़े पिछले 3 दिनों के 1100 केस आ गए 6 नवीं मौतां हो गई कि हुण सरकार नूं अजे भी सिर्फ अपील ही करनिया चाहीदियां या कि हुण सख्ताई जिहड़ी आ कर देनी चाहीदी है या कोई होर तरीका भी है जिहदे नाल असी रोकथाम जिहड़ी है ये करन दे विच दोबारा तो सफल साबित हो सकते हैं। जिहड़ा बैंड करव करन दी गल कीती जांदी सी बैंड फ्लैट करन दी गल कीती जांदी सी कि असी दोबारा उस लैवल ते पहुँच सकते हैं या कि वाकई उत्थे तक पहुँचने वास्ते सख्ताई की जानी चाहिए है। साढ़े नाल कॉलर जुड़े ने और थोड़ी कॉल्स लीतियां जाएंगियां 604-204-0600-604-204-0600 आखिरी 427 नंबर है जी ऑन एयर तो सी सत श्रीकाल जनाब जी आप गल कर देना जी एक महीना इलेक्शन जिदा हुई है जी उस दिन कोई वेरवे नहीं दिते है नहीं भाई किन्ने केस बढ़े या किन्ने घटे या की कुछ होया जी उस दिन इन्हां नूं देना चाहिए अपडेट रोज रोज जिदा हुण दिंदे आ इहदी जिम्मेवार है कि बॉनी हेनरी बॉनी हेनरी ने इलेक्शन करके अपना मूह बंद किया मैं बोला ना कुछ भी इलेक्शन के असर ना माड़ा पवे कुछ ए करके बॉनी हेनरी नूं तुरंत लाया जाए इस अहुदे उत्ते होर कोई लाया जाए ये गवर्नमेंट के हत्थां च खेल के इन्हें उदो क्यों नहीं दस्या गया जदों इलेक्शन चल रहे सी या इलेक्शन दा दौर सी या जदों कैंपेनिंग चल रही सी यस उदो दस्या गया उदों भी जिहड़े खुद डॉक्टर बॉनी हेनरी उह आके इहदे बारे जानकारी दिंदे रहे और सीधे सीधे तौर ते किसी नूं एक ब्रश दे नाल पेंट कर देना और यह कह देना कि जिम्मेदार इहदे वास्ते डॉक्टर बॉनी हेनरी है। जदों पिछे केस घटे सी उदों असी इस गल नूं मन रहे सी कि इहनां वल्लों बड़ा वधिया तरीके नाल काम कीता गया पर हुण जदों केस वधने शुरू हो गए केस दोबारा वधने शुरू हो गए ये बारे इन्होंने पहला तो ही जिहड़ियां जानकारियां देनिया शुरू करतियां सी कि लोगों नूं अपने बिहेवियर जिहड़े चेंज करने पैने हैं बार बार कहा जांदा सी कि लोगों नूं अपने बिहेवियर चेंज करने पैने हैं और लोग जे बिहेवियर चेंज नहीं करनगे तां केस इदां ही वधदे रहणगे। हाँ एक चीज़ असी जरूर मन सकते हैं जिहड़ी मनन वाली है कि जिस तरीके नाल ये जिहड़े पब्लिक हैल्थ ऑर्डरस निकले सी जिहड़े कढे गए सी इन्हां दे आदेशों की पालना जिहड़ी इन बिन नहीं कराई जा रही यस ये जरूर मान सकते हैं कि इत्थे लापरवाही जरूर है बेशक वो असी सरकार की कहीए बेशक असी सरकारी उस अमले की कहीए बेशक असी जिहड़े बायलॉज ने उन्हां दी कहीए या जिहड़े भी जिहड़े अधिकारी इहदे वास्ते कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जिहड़ी भी जिम्मेदार है वो इहदे वास्ते जिम्मेदार ठहराई जानी चाहिए है क्योंकि बहुत जरूरी है कि जे केस वध रहे हैं तो इहदा प्रभाव जिहड़ा वो सारिआं ते पै रहा है और एट द एंड जे जाके सरकार ये सोचे कि हुण असी सख्ताई करन वाले पासे तुर गए हैं और इहदा प्रभाव कल नूं इकोनमी दे उत्ते पैना शुरू हो जाए लोग दोबारा जिहड़े खास तौर पर वह लोग जिहड़े हैंड टू माउथ ने जिहड़े चैक टू चैक चलते हैं उहनां दे वास्ते जिहड़ी समस्या वह बहुत ज़्यादा आ जाएगी पर कि सख्ताई ही इहदा हल है या कि अजे भी अपील दलील दे नाल लोग समझ जाणगे। जिस तरह एक कॉलर ने कहा कि यह तो भाई बॉनी हेनरी जिम्मेदार है मेरे ख्याल में बॉनी हेनरी सारे केसिस वधाने वास्ते जिम्मेदार नहीं हो सकती यह नहीं कहा जा सकता यह जरूर है यस कि जिहड़े आदेश उन्हां वल्लों दिते गए उन्हां दी सख्ती नाल पालना करवाई जानी या उन्हां नूं पालना करवाए जाण नूं लैके उहदा फॉलोअप करना इहदे वास्ते जिहड़े वो अधिकारी जरूर जिम्मेवार हो सकते हैं वो
लीडर जरूर जिम्मेवार हो सकते हैं जिहड़े इहदे च नाकामयाब रहे जिहदे करके केसिस जिहड़े इस गिनती दे नाल वधे। और गलबात इस तरीके नाल चलदी रहेगी, तुहाडियां कुछ कॉल्स भी लांगे कि भाई होर किस तरीके नाल इह रोकथाम कीती जा सकदी है, किहड़े ऐसे तरीके ने जिहदे नाल असीं करोना वायरस दी जिहड़ी इह भमारा दुबारा तो फैलना शुरू हो गया, इन्ने वड्डे स्केल ते फैलना शुरू हो गया कि पहली वेव दे नालों वी ज़्यादा स्ट्रोंग फैलना शुरू हो गया, इहनूं किवें रोकिया जाए। तुहानू दस दईए कि दुनिया के कई मुल्कां दे विच इहदी सैकेंड वेव जिहड़ी है वह ऐलान दित्ती गई है कि आ चुकी है। दिल्ली दे विच नवीं दिल्ली जिहड़ी भारत दा राजधानी है उत्थे इहदी थर्ड वेव ऐलान दित्ती गई है, तीजी वार उत्थे कोविड 19 दा हमला होया और बड़े ज़्यादा केस जिहड़े आने शुरू होए। एक टाइम ऐसा सी कि केसिस दी गिनती बहुत तेज़ी नाल दिल्ली दे विच वधनी शुरू होई सी, फिर घट गए सी, फिर दोबारा केसिस वधने शुरू होए, केंद्र ने अपने हाथ च कमान ले ली सी हैल्थ दी और उस तो बाद फिर जाके जिहड़े केस ने वो ठीक होने शुरू होए और हुण तीजी वार है कि केस बहुत तेज़ी नाल वधने शुरू होए। यह ना होए कि इत्थे भी जे इस तरीके नाल असीं अपने बिहेवियर चेंज ना कीते जिवें दूसरी वार नहीं कीते, तां यह ना होवे कि दोबारा जिहड़ा कीता कराया सारे ते पानी जिहड़ा उह फिरना शुरू हो जाए। हालांकि अजे भी असीं उहदी दूजी वेव दे विच्चों ही लंघ रहे हाँ, पर इस वेव ते किस तरीके नाल काबू पाया जाएगा, किस तरीके नाल इस वेव ते जिहड़ा उह रोकथाम लाई जाएगी, इहदे बारे भी अजे कई सवाल जिहड़े ने उह लोकां दे मनां दे विच ने। 604-204-0600 ते तुहाडियां कुछ कॉल्स लईआं जाणगीआं। CKSP 600 AM शेरे पंजाब रेडियो सुन रहे हो तुसीं। गलबात कर रहे सी करोना वायरस के केसां दी कि किस किस्म दे नाल करोना वायरस के केस वध रहे ने और सरकारां अपने वल्लों अपील कर रही हैं, लोगों बार बार कह रही हैं कि भाई थोड़ा जिहा ध्यान रखो, फिजिकल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखो, भीड़ भड़का ना बनाओ, तुहाडा परिवार ते 6 जने होर जिहड़े ने उह वध तों वध किसे को बड़ी ही जरूरी सैलीब्रेशन होए तां इकट्ठे करो, अदरवाइज सिर्फ इस करके कि सरकार ने कहता कि 6 बंदे होर तुहाडे तों अलावा तुहाडे परिवार तों अलावा हो सकदे आ, इहदा मतलब इह नहीं कि इकट्ठे करके रह बह जाइए, जरूरी है जे ना जरूरी गैर जरूरी होवे तां बिल्कुल ना इकट्ठे करो, अपने जिहड़ा सोशल बबल है उहदे विच रह के ही जो काम कर रहे हो या रह रहे हो मिल रहे हो वो जिहड़ियां मीटिंग्स ने मुलाकातां ने उहनां दे विच ही रखो। अज पब्लिक हैल्थ एजेंसी ऑफ कैनेडा ने एक होर चीज़ रिकमेंड की थी है कैनेडियनज़ वास्ते, उन्होंने कहा कि 3 लेयर वाले नॉन मैडिकल मास्क जिहड़े ने वो जिहड़े ने रिकमेंड किए गए ने। पहला हालांकि अज जिहड़े साढ़े चीफ पब्लिक हैल्थ ऑफिसर ने डॉक्टर थरीसा डैम, उन्होंने जदों ये न्यूज़ कॉन्फ्रेंस दे विच जानकारी दी है ये दस्या इन्होंने कि भाई ये जिहड़ा 3 लेयर नॉन मैडिकल मास्क है ये नाल इन्होंने रिकमेंडेशन करते हुए कहा कि ये नाल काफ़ी हद तक कोविड 19 का जिहड़ा स्प्रैड है उन्हें रोकया जा सकता है। पहला इन्होंने एक बार कहा कि फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी है, ये शायद फर्क नहीं पेगा क्योंकि कोई इस तरह की जी स्टडी है या कोई इस तरह की साइंस बेस्ड गल नहीं है, पर हुण इन्होंने कहा कि डॉक्टर टैम ने कि मास्क के पिछे की जी साइंस है वो हुण सामने आ रही है और 3 लेयर जिहड़ा नॉन मैडिकल मास्क है यू हुण इहदी सिफारिश की जा रही कि भाई इहनू पाओ और इहदी जी फिल्टर लेयर है कहा जा रहा है कि वह कोविड 19 दे स्प्रैड नूं रोक सकती है, खास तौर पर जदों हुण विंटर दे विच लोग ज़्यादातर इनडोर ही रहणगे क्योंकि बाहर जाना हुण काफ़ी मुश्किल हो जाणा, लोगों का बाहर घूमना फिरना काफ़ी हद तक घट जाना है एज़ कंपेयर टू समर या स्प्रिंग, और हुण लोग ज़्यादातर इनडोरस रहणगे और हो सकता कई ऐसी थावां ते हुण जिथे बेशक भीड़ भड़का घट होए लेकिन उत्थे दा जिहड़ा वेंटिलेशन सिस्टम है वो शायद कॉमन होए। सो चीफ पब्लिक हैल्थ ऑफिसर डॉक्टर थरीसा टैम ने एक गल कही है कि भाई जरूरी है कि हुण रिकमेंड किया कि वधिया जेकर तुसी 3 लेयर वाला नॉन मैडिकल मास्क पाओ, इन्होंने कहा कि प्रोटेक्शन लैवल नूं इंप्रूव करदा क्योंकि पूरा फेस इहदे नाल कवर किया जाए, नक जिहड़ा कवर किया जाए, और इन्होंने कहा कि असी इस गल नूं रिकमेंड करते हैं कि जिहड़ा तुहाडा 3 लेयर नॉन मैडिकल मास्क है तुसी इहनूं कंसीडर जरूर करो। जिहड़ियां रीसेंटली अपडेटेड गाइडलाइनस आईयां उन्हां विच कहा गया सी कि 2 लेयर वाला जिहड़ा मास्क है जिहड़ा बहुत थिक जिहड़ा वोवन फैब्रिक है टाइट वोवन फैब्रिक उहदा बणिया हुंदा
ਜਿਵੇਂ ਕਾਟਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਲਿਨਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਵਧੀਆ, ਔਰ ਇਹਦੀ ਮਿਡਲ ਲੇਅਰ ਹੈ। ਹੁਣ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਫਿਲਟਰ ਟਾਈਪ ਫੈਬਰਿਕ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਨੋਨ ਵੋਵਨ ਪੋਲੀ ਪ੍ਰੋਪਲੀਨ ਫੈਬਰਿਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ, ਉਹਦੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਵਧੀਆ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਐਜ਼ ਫਿਲਟਰ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁਰਾਣੇ ਮਾਸਕ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਰੇ ਕਰ ਦਿਓ, ਪਰ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ, ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 3-layer ਮਾਸਕ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਵਰਲਡ ਹੈਲਥ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੋਨ ਮੈਡੀਕਲ ਮਾਸਕ ਨੇ 3-layer ਵਾਲੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਜੂਨ ਮਹੀਨੇ ਦਾ। ਔਰ ਹੁਣ ਇੱਕਦਮ ਜਿਹੜਾ ਚੇਂਜ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਦੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਡਾਕਟਰ ਟੈਮ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰਿਸਰਚ ਇਵੋਲਵ ਹੋਈ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਦੇਖੋ ਜੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ WHO ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜੀ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਇਵੋਲਵ ਹੋਇਆ, ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਾ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਅਜੀਬੋ ਗਰੀਬ ਜਿਹੀਆਂ ਕਈ ਵਾਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਕਿ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਰੋਕਥਾਮ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਪਰਾਲੇ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਪਰਾਲੇ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਔਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੰਟੈਕਟ ਟਰੇਸਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ BC ਵੱਲੋਂ, ਸੈਂਕੜੇ ਹੀ ਕੰਟੈਕਟ ਟਰੇਸਰ ਜਿਹੜੇ ਭਰਤੀ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ, 700 ਜਿਹੜੇ ਭਰਤੀ ਕੀਤੇ ਜਾਣੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਬਜਟ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਰਿਕਵਰੀ ਪਲਾਨ ਦੇਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਸੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ, ਉਦੋਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ 700 ਕਰੀਬ ਜਿਹੜੇ ਕੰਟੈਕਟ ਟਰੇਸਰ ਭਰਤੀ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਰਿਟਾਇਰਡ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਹੋਣਗੇ, ਔਰ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇੱਕ ਪੈਸੇ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਵੀ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕਾ, ਔਰ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਬਚਾਉਣ ਦਾ ਵੀ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕਾ। ਔਰ ਹੁਣ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਵਰਕਲੋਡ ਹੈ, COVID-19 ਦੇ ਕੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਾਫੀ ਘਟੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੰਟੈਕਟ ਟਰੇਸਰਸ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਫੌਜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜਾਏਗੀ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਇਆ COVID-19 ਤੋਂ, ਜਿਹੜਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸੰਪਰਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹਾਸਲ ਕਰੇਗੀ ਕਿ ਅੱਗੋਂ ਉਹ ਕਿਹਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆਏ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪਿਛਲੇ 3 ਦਿਨ 'ਚ ਕੇਸ ਆਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੱਬਾਂ ਭਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕੇਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਦਿਨ 389 ਆਏ, ਫਿਰ 379 ਆਏ, 317 ਆਏ, ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸਿਸ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਕਟਿਵ ਕੇਸਿਸ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਬਹੁਤ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਐਕਟਿਵ ਕੇਸ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲਗਭਗ 3000 ਦੇ ਕੋਲ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ 6500 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਅੰਡਰ ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਮੋਨੀਟਰਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਅਜਿਹੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਵਿਤ ਤੌਰ 'ਤੇ ਐਕਸਪੋਜ਼ਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੋਇਆ ਹੋ ਸਕਦਾ COVID-19 ਦਾ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਮਟਮਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੋਨੀਟਰ ਕਰਨ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਅਦਾਰਾ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਵਾਰ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਜ ਸਿਮਟਮ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ, ਕੀ ਸਿਮਟਮ ਵਧੇ ਹੈ ਜਾਂ ਘਟੇ ਹੈ ਜਾਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਗ੍ਰਾਫ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਉਸੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਅਪਡੇਟ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਸੋ 3000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਕੇਸ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਐਕਟਿਵ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, 90 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਔਰ 16 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ICU ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਪਰ 6500 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਅੰਡਰ ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਮੋਨੀਟਰਿੰਗ ਦੇ ਅੰਡਰ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਸੋ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਵੀ ਕਈ ਕੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ COVID-19 ਦੇ ਹੋ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਉਣ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੇਸਿਸ ਠੀਕ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ 80% ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਨੇ ਉਹ ਮਾਈਲਡ ਕੇਸਿਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਕਿ 80% ਕੇਸ ਮਾਈਲਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸੋ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵੀ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਦਾ ਇੱਕ ਹਥਿਆਰ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਿ ਜਦ ਕੇਸਿਸ ਹੀ ਮਾਈਲਡ ਹੁੰਦੇ ਆ ਔਰ ਠੀਕ ਹੋ ਹੀ ਜਾਣਾ, ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਬਹੁਤ ਸਟਰੋਂਗ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਘਬਰਾਉਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਜਿੱਦਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਘੁੰਮੀ ਜਾਓ, ਕੋਈ ਮਾਸਕ ਪਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਦੇਖੀ ਜਾਏਗੀ ਜੋ ਹੋਏਗੀ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੋਚ ਹੈ ਇਹ ਬਾਕੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਡਰ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਖਤਰੇ ਦਾ ਉਹ ਬਣਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕਾਲਰ ਜੁੜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। 30 ਲਾਸਟ 2 ਡਿਜਿਟ ਨੇ ਜੀ, ਔਨ ਏਅਰ ਹੋ ਜੀ, ਔਨ ਏਅਰ ਹੋ ਜੀ, 30 ਲਾਸਟ ਡਿਜਿਟ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਫੋਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 530 ਫੋਨ ਸੀ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੱਟ ਗਿਆ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਕਾਲਰ ਜੁੜੇ ਨੇ, 673 ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਸਟ ਡਿਜਿਟ ਨੇ ਜੀ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? 673 ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਸਟ ਡਿਜਿਟ ਨੇ, ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਇਹ ਨੰਬਰ ਵੀ ਕੱਟ ਗਿਆ।
और गलबात इन्हां दे नाल भी साडी नहीं हो सकी, पर जिस तरह असीं गल कर रहे सी कि हुण कहा जा रहा कि तीन लेयर वाला जिहड़ा मास्क है वह पालो और इहदे नाल जिहड़ा संभावी तौर पर यह रोकण दे विच कारगर सिद्ध हो साबित हो सकदा, और जिहड़ी इन्होंने कहा कि इहदे विच जिहड़ी साइंस है वह हुण इवॉल्व होनी शुरू हुई है कि होर भी कई ऐसे तरीके ने जिहदे नाल जिहड़ी परहेज़ आ कीता जा सकदा। सब तो वड्डा परहेज़ तो यही है कि भाई फिजिकल डिस्टेंसिंग की पालना करो, अपने कॉन्टैक्ट जिहड़े ने उन्होंने घटाओ, क्योंकि सस्कैचुअन दे विच मैनीटोबा दे विच भी यह कहा जा रहा है कि भाई अपने जिहड़े कॉन्टैक्ट ने इन्हां नूं घटा लो, कई थावां ते कहा जा रहा है कि 25% तक घटाओ, कई थावां ते कहा जा रहा है 75% तक घटा लो, क्योंकि जिस हिसाब नाल ओंटारियो दे विच केसिस वधे ने उत्थे चिंता बहुत ज़्यादा वध रही है, कई थावां ते जिहड़ियां पाबंदियां ने वह सख्त करन दी गल कीती जा रही है। इसे तरीके नाल सस्कैचुअन मैनीटोबा इन्हां दे विच भी केसिस दी गिणती जिहड़ी है वह वध रही है, और इत्थे भी जिहड़ियां पाबंदियां ने वह लाउण दा जिहड़ा सिफारिशां कीतियां जा रही कि नवीं पाबंदियां जिहड़ियां लाईयां जाण, और जो हालात इस वेले BC दे विच बन रहे हैं लग यही रहा कि इत्थे भी जिहड़ियां पाबंदियां ने वह आने वाले दिनों च सख्त हो सकदियां। हो सकता कि अज जदों साडे सूबे दे जिहड़े प्रोविंशियल हैल्थ अफसर ने अज जानकारी देना तो कुछ ना कुछ जिहड़ियां नवीं पाबंदियां ने शायद वह नाल लैके आण, जां आने वाले कुछ दिनों दे विच इस तरह दियां जिहड़ियां पाबंदियां ने उहनां दा ऐलान भी हो सकदा, क्योंकि लोग जिहड़े ने वह बाज़ नहीं आ रहे। असी देखिया खास तौर पर जिहड़ा हैलोवीन का वीकेंड हो लंघ के गया उहदे विच की माहौल बनाया गया सी, किस तरीके नाल कानून की परवाह किए बगैर जिहड़े लोग ने उन्हां वल्लों गैदरिंग कीतियां गई डाउनटाउन दे विच, और किस तरीके दे नाल बिना फिजिकल डिस्टेंसिंग बिना मास्क पाए और उत्थे किसी ने हाथ तक ही धोने सी जां ग्लव्स तक ही पाने सी, पर उत्थे तां बिल्कुल कोल कोल हो के जिहड़ियां पार्टी जिहड़ियां सैलीब्रेट कीतियां गईयां, और कई रेस्टोरेंट्स कई जिहड़े बार्स ने उहनां दे विचों भी इह जानकारियां आईयां कि अंदर भीड़ इन्नी ज़्यादा सी कि लोग फिजिकल डिस्टेंसिंग की कोई पालना नहीं सी कर रहे, एक दूसरे के टेबलों तक अप्रोच जिहड़ी है वह लोगों वालों की जा रही थी। सो इस तरह का जिहड़ा बिहेवियर है ये कितना कितने पूरे समाज में शायद आने वाले समय खराब कर सकता। गलबात थोड़े नाल इत्थे तक ही चलनी सी, प्रोग्राम दे विच हुण तुहाडे कोलों इजाजत लैण दा समा हो गया। अगला प्रोग्राम निम्मी दौला शो जिहड़ा वो थोड़े लिए प्रसारित किया जाएगा, पर उस तो पहला सरमीत सिंह होनी खबर थोड़े लिए जिहड़ियां ने वो पेश करनगे। समीर कौशल नूं इजाजत दिओ, तुहाडे सारयां दा बहुत बहुत शुक्रिया।